दोस्तों आज बात सेहत की। और सेहत की बात में ये है कि सर्दियों का मौसम चल रहा है और अगर आपको सर्दी ज़ुकाम हुआ है, नाक बंद है, बुखार नहीं है, याद रखिए अगर आपको बुखार नहीं है, सर्दी ज़ुकाम और खांसी है तो आप बिल्कुल ठंडे पानी से चेहरा अगर आप धुलते हैं और जो भी बलगम या कफ है उसको साफ़ करते हैं तो आपको राहत महसूस होगा। करके देखिएगा।